गलत लोगों के संरक्षण की वजह से सैकड़ों युवाओं ने आत्महत्या की है। अभी मेरे पास एक मंच के ऊपर आया था, आप ही के जिले का रहने वाला है सुखजीत, 28,000 सीएचसी की भर्ती हुई। कोरोना के समय पूरा जीवन संकट में डालने का काम किया। बाहर नौकरी करे थे, वो नौकरी छोड़कर यहां राजस्थान के अंदर आकर नौकरी ज्वाइन की। 28,000 सीएचसी को एक आदेश से निकालकर बाहर फेंकने का काम इस सरकार ने किया है। एक बात मैं आप